हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल कम्युनिकेशन। तो आज हम देखने वाले हैं Vivo V23e का FRP बाईपास, वो भी विदाउट पीसी। ठीक है, तो सबसे पहले हम चल लेते हैं वाईफाई कनेक्ट कर लेते हैं, जिसमें क्या एंड्रॉइड वर्जन 30 हो, जिसका एंड्रॉइड वर्जन 13 हो। तो सबसे पहले हम वाईफाई कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ हमारा वाईफाई कनेक्ट हो गया। एक बार दिखा देता हूँ उसमें जीमेल आईडी पासवर्ड लगा हुआ नहीं लगा हुआ। डो नॉट कॉपी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये जीमेल आईडी पासवर्ड मांग रहा है। अगर आपको इस फ़ोन का पहले वाला जीमेल आईडी पासवर्ड पता है तो वो डाल लेना, आपका कंप्लीट हो जाएगा। नहीं पता तो वीडियो पूरा ध्यान से देखना, आपका 100% सक्सेसफुल हो जाएगा। पहले हमें वाईफाई कनेक्ट करना है। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद हमें क्या होम पेज पर आ जाना। होम पेज पर आने के बाद हमें क्या करना है, वॉल्यूम अप डाउन दोनों एक साथ दबाना, जिससे क्या टाइप बटन ऑन हो जाए। दोनों एक साथ दबाते हैं। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आ जाएगा, टर्न ऑन, एक आ जाएगा डू नॉट टर्न ऑन। तो हम टर्न ऑन पे क्लिक करेंगे, फिर से हम वॉल्यूम अप डाउन दोनों एक साथ दबाएंगे, जिससे क्या टाइप बटन ऑन हो जाए। अब ये टैगबैक ऑप्शन ऑन हो चुका है। यहाँ पर क्या हम उल्टा एल बनाएंगे, जो ही परमिशन डालें उसे हम अलाउ कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद यूज वॉइस कमांड पर डबल टैप क्लिक करेंगे। ठीक है, ओपन गूगल असिस्टेंट, ओपन सेटिंग। ठीक है, ये हम डायरेक्ट सेटिंग में आ गए। उसके बाद हमें वॉल्यूम अप डाउन दोनों दबा के क्या है टाइप बटन ऑफ कर लेना है। ठीक है, उसके बाद मॉडल दिखा देता हूँ, Vivo V20e 5G वाला है। ठीक, जिसका एंड्रॉइड वर्जन 13 है। अब तो हो गया एक मेथड ये, जिसे क्या है हम सेटिंग में आ जाएंगे, क्लोन वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। ये क्लोन वाला ऑप्शन आ गया, इजी शेयर वाले पे हम आ जाएंगे। ये हो गया, जिसमें क्या है टैगबैक ऑप्शन काम नहीं कर रहा, उसमें हम कैसे कर लेंगे वो चीज़ देखते हैं। ठीक है, उसके लिए हम क्या करेंगे, ये सिम ट्रेस का निकाल लेते हैं। उसमें क्या है एक सिम लगाएंगे जिसमें हम पिन लगा हो, जिस सिम में क्या है पिन लगा हो, पिन कोड लगा हो। ठीक है, ये हम सिम डाल लेते हैं। इसमें क्या है पिन लगा हुआ, सिम पिन लगा हुआ है। ठीक है, अब सिम हम डालते हैं। ठीक है, ये हमने डाल लिया। उसके बाद ये पिन मांगने लग गया, पिन मांगेगा, फिर हम इसे हम निकाल लेंगे, सिम ट्रे को हम निकाल लेंगे। सिम ट्रे को निकाल लिए। ठीक है, सिम हमारा निकल चुका है। उसके बाद ये अब यहाँ पर दो तरीके से हम जा सकते हैं सेटिंग में, या फिर मैं बता दूँ कैसे कैसे जा सकते हैं ना। ये कॉल वाला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे नीचे, इसे हम ऐसे स्लाइड करेंगे इस साइड, ये मैसेज वाला, ये कीबोर्ड वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर टाइप करेंगे 112, यहाँ पर दिख जाएगा सेंड मैसेज, इस पर क्लिक करेंगे। ठीक, उसके बाद हम यहाँ पर टाइप कर लेंगे www.youtube.com। ठीक है, सेंड करेंगे। ठीक है, यहाँ से हम YouTube ओपन हो जाएगा हमारा। ठीक है, अब किसी में ये YouTube ओपन नहीं होता, जैसे इसमें YouTube ओपन नहीं हो रहा, तो इस पर कैसे करेंगे, बैक आएंगे, बैक आएंगे, बैक आ जाते हैं, बैक आ जाते हैं। फिर से हम सिम लगाएंगे, पिन मांग लिया, फिर उसके बाद हम फिर से ये सिम को निकाल लेंगे। ये सिम हमारा निकाल लेते हैं। ये सिम निकल गया। उसके बाद क्या करना है हमें, ये यहाँ पर दिख रहा होगा ना ये वाला आइकॉन ऊपर पे, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर 3 डॉट बना हुआ आ जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद ये शेयर वाला ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें कहाँ जाना है, इजी शेयर। हमें कहीं जाने की जरूरत है, इधर से जाएंगे हम डायरेक्ट इजी शेयर ओपन कर लेंगे, ज़्यादा इधर से नहीं करना हमें। इजी शेयर डायरेक्ट ओपन करेंगे, स्टेप एग्री।
ठीक है, सेटिंग में जाके फ़ोन क्लोन ओपन करके इजी शेयर में हम चले जाएंगे, हो जाएगा हमारा। स्टार्ट पे हम क्लिक करेंगे, ओके, यूज अलाउ। अब क्या ये स्कैन वाला ऑप्शन आ रहा है, तो हम एक बार इसे हम स्कैन करके ले लेंगे। अब हम दूसरा फ़ोन लेंगे, कोई सा भी हम दूसरा फ़ोन ले लेते हैं। दूसरा फ़ोन लेंगे, उसके बाद हम प्ले स्टोर में 2 एप्लीकेशन डाउनलोड करना है इस प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर, यहाँ पर हम इजी से डाउनलोड कर लेंगे, हमने पहले डाउनलोड करके रख दिया है। उसके बाद एक्टिविटी लॉन्चर, इसे डाउनलोड कर लेंगे, ये भी पहले से डाउनलोड करके रख चुके हैं। उसके बाद हम इजी शेयर वाले पे क्लिक करेंगे, इसे हम ओपन कर लेंगे, ठीक है, ओपन। अब यहाँ पर आ जाएगा न्यू, हमें क्या दोनों को आपस में एक बार कनेक्ट करवा लेना है, तो न्यू वाले पे क्लिक करेंगे, ओके, और स्कैन कर लेंगे, गोट इट, स्कैन कर लेंगे, दोनों को आपस में कनेक्ट करवा लेंगे। ये फ़ोन क्लोन वाला है, इजी से आ रहा है ना, मैं फाइल ट्रांसफर, इस पर क्लिक करेंगे, ये सेंड वाले पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हम कुछ ही भेज लेते हैं। इसके रिसीव हो गया ना ये, अच्छा, सेंड में हमें रिसीव करना है, रिसीव करना है, QR कनेक्ट पे इस पर क्लिक करेंगे और स्कैन कर लेंगे। ये हमारा स्कैन हो चुका है। अब ये दोनों आपस में कनेक्ट ले रहा होगा, ओके, ये हो गया। उसके बाद क्या करना है, इस फ़ोन से अब हमें क्या एक्टिविटी लॉन्चर हमने डाउनलोड कराया था उसे भेज देना है, हमें उसे इंस्टॉल कर लेना। ये एक्टिविटी लॉन्चर, इस पर हम क्लिक करेंगे और सेंड कर देंगे। ये हमारा सेंड हो चुका। अभी इस फ़ोन का काम हो चुका, अभी हमारा लगभग ना इस फ़ोन का काम हो चुका है, इसे हम साइड में करते हैं। उसके बाद हमें इंस्टॉल कर लेना है इसे, सेटिंग, इंस्टॉल कर लेते हैं, इंस्टॉल, बैक आते हैं। उसके बाद क्या इंस्टॉल हो चुका है, अब ओपन का ऑप्शन आ रहा होगा, ओपन कर लेते हैं, ओके। अब यहाँ पर ध्यान से देखना कैसे क्या करना है। अब ये ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद यहाँ दिख रहा होगा एंड्रॉइड सेटअप, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ध्यान से देखना, सब पे ये सेटिंग वाला आइकॉन बना हुआ आ रहा होगा, यहाँ पर एक पे नहीं बना हुआ रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद स्टार्ट, स्कीप, नेक्स्ट, नेक्स्ट। अब यहाँ पर क्या दिखा रहा है, एक दिखा रहा है नो केबल और एक दिखा रहा है नेक्स्ट। तो हमें नो केबल वाले पे क्लिक करना है, कॉपी विदाउट केबल, इस पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट। नेक्स्ट, नेक्स्ट। अब ये मॉडल आ गया, फिर से हमें क्या करना है, दूसरा फ़ोन ले लेना है, ठीक है, एक फ़ोन ले लेते हैं हम। उसके बाद हमें आना है इस पर, कहाँ, इस पर आना है गूगल वाले पे, ये गूगल वाला आइकॉन दिख रहा है ना, ये वाला, इस पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद ये माइक वाला ऑप्शन दिख रहा है, माइक वाले पे हम क्लिक करेंगे। सेटअप माई डिवाइस, ठीक है, माइक वाला ऑप्शन ओपन होगा। उसके बाद हमें बोलना सेटअप माई डिवाइस, उसके बाद ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद इस नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब ये डिवाइस सर्चिंग ले रहा होगा। अब ये देख लेना, दोनों में सेम कोड आ रहा है, तो हम नेक्स्ट क्लिक कर देंगे यहाँ पे। फिर कॉपी वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो भी आपका पासवर्ड या फिंगरप्रिंट जो भी लगा रखा आपने, वो डाल देना। अगर पासवर्ड नहीं डाला हुआ तो इसमें जो जीमेल आईडी पर हुआ वो यहाँ पर पासवर्ड मांगेगा जीमेल आईडी का, तो वो डाल देना।
ठीक है, ट्राई अगेन एक बार और कर लेते हैं। ये हुआ नहीं, कई बार क्या है फेल्ड मार देता है, फिर से हम कर लेते हैं। सेटअप माई डिवाइस, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। नेट का स्पीड की बात है, नेट थोड़ा स्लो चल रहा है, फिर से देख लेंगे सेम कोड, फिर नेक्स्ट क्लिक करेंगे, फिर से कॉपी। ये आपके सामने है, मैंने कोई इसमें स्किप या कुछ भी नहीं कर रखा है। जो भी प्रॉब्लम आ रही है, जो भी है आपके सामने ही है, जो भी आएगा कि एक आध बार ऐसी प्रॉब्लम भी आ सकती है, तो वो चीज़ देख लेना। ठीक है, समथिंग वांट रॉन्ग स्किप। थोड़ा कम हो रहा है फोन में। सेटअप माई डिवाइस, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, कॉपी। ठीक है, यह अब हो चुका है। ठीक है, अब इस फ़ोन का हमारा काम हो चुका है। अगर आपको इस फ़ोन का डाटा इस फ़ोन में चाहिए तो कॉपी होने देना, नहीं चाहिए तो डू नॉट कॉपी दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे। डू नॉट कॉपी, इस फ़ोन का हमारा काम हो चुका है, इसे हटा देते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। फिक्स स्टेप, स्किप, स्किप, नो थैंक्स। अभी क्या कई बार क्या है वो होने के बाद लास्ट सेटअप पे जाने के बाद ये ऑटोमेटिक यहाँ आ जाता है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं, फिर से हमें नहीं करना। अब नेक्स्ट क्लिक करना है, नेक्स्ट क्लिक करना है। एक बार जो कॉपी वाला ऑप्शन आ जाए उसके बाद वापसी आता है, तो हमें क्या बैक कर लेना। अब क्या ये ऑफलाइन वाला ऑप्शन दिखाएगा, सेटअप ऑफलाइन, इस पर हम क्लिक करेंगे, स्किप, नेक्स्ट, नेक्स्ट। ये सक्सेसफुली हमारा FRP बाईपास हो चुका है। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें, एक छोटा सा कमेंट भी। ठीक, और हाँ, इसे रीसेट मारना हो तो उसे रीसेट कैसे मार लेंगे वो चीज़ दिखा देता हूँ। मॉडल ये है, ठीक है, मॉडल देख लेना आप। उसके बाद रीसेट मारना हो तो हम क्या करेंगे, इसमें आएंगे, सॉफ्टवेयर वर्जन में जाएंगे और बिल्ड नंबर को 3 से 4 टाइम करेंगे, यहाँ आ जाएगा नाउ डेवलपर ओपन। ठीक है, उसके बाद बैक आएंगे, सिस्टम पे आएंगे, फिर उसके बाद डेवलपर ऑप्शन OME अनलॉक करेंगे, इनेबल कर लेंगे। OME इनेबल करके फिर हमें क्या फैक्ट्री रीसेट कर देना है। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।